Northeast India is full of hills, streams, and rivers. The hills are covered with dense forests because of the heavy rainfall. In some places, the ridges rise one after another. The history of Arunachal Pradesh goes back to hundreds of years into myths of tradition and myth. Arunachal Pradesh borders with Bhutan in the west, Burma in the east, and Assam in the south. It is the largest state area-wise in the northeast region. Arunachal Pradesh, the land of the rising sun, a land of difficult terrain and varied ecological conditions. The major contributors to the great association of the tribes of the state are the Mompas, Shedukpens, Akas or Truso, Khoas or Bugan, Mijis, Nishing, and Salong of the east and west Tawang districts. The principal road of the district originated from the Bhalukpung at the foothills and runs up to Tawang via Bomdila, headquarters of the West Kameng district. Being part of eastern Himalayas, Tawang area experiences extreme cold climate. During winters, there is heavy snowfall in and around Tawang area. Tawang district is named after the Tawang Monastery, which is the largest and the highest Buddhist monastery in India. The Tawang Monastery dates back to the 17th century AD, which preserves old scriptures and records of antiquarian value. The monastery is the second largest and the oldest in Asia. This monastery at Tawang is the fountainhead of the spiritual life of the Gelugpa followers of the Mompas and Shedukpens. The history of the Gelugpa in this region starts with Thangspon Gyalpo, a Gelugpa Lama from Tibet. He lived from 1385 to 1462. He was a fellow disciple and associate of the first Dalai Lama, Gerun Drup, 1391 to 1475 AD. He came to a place called Changkor Gor and meditated in a cave there. It is near the village of Kraling in the southeast of Tawang. The founder of Tawang Monastery is Tanpei Drom, popularly known as Mera Lama, from the name of the village Mera, where his monastery was situated. This monastery ka naam jo hai Tawang Gadan naam ke khase bolte hain. Lekin ye aajkal jo hai Tawang Monastery ke naam se vikhyat hai. Yahan ye mandir banane wala lama ji uska naam hai Mera Lama. Wo jo yahan ke local tha, us samay yahan par koi bhi mandir nahi tha. Wo apne shiksha grahan ke liye तिब्बत में चला गया. तिब्बत में जाकर वो फिफ्थ दलाई लामा जी का शिष्य बना. तो फिफ्थ दलाई लामा जी के नीचे ही वो अपना अध्ययन पूरा किया. अध्ययन पूरा करने के पश्चात पुनः इस जगह पर लौटा और यहाँ लोग जो लोग रह रहे थे उनका जीविका अपना शिकार करके चल रहा था. तो उन लोगों को देखकर उसके मन में अत्यंत दुख जो हुआ, तो मैं किस तरह इन लोगों के पापों को नाश करूँ, ये सोचकर वो उसके मन में बहुत दुख हुआ. इसके बाद फिर वो तिब्बत में चला गया, अपने गुरु से प्रार्थना किया कि इस जगह के जो है स्थिति है वो सब अपने गुरु से बता दिया. बताने के पश्चात और गुरु से अपने आज्ञा मांगा कि मैं इस जगह पर एक मंदिर बनाना चाहता हूँ. तो उसका गुरु है फिर दलाई लामा जी ने उससे कहा कि ठीक है, आप उस जगह पर एक मंदिर बना सकते हैं. तो फिर यहाँ आके उसने जो है मंदिर बनाने के लिए कई जगह चुना. तो एक वहाँ पर है इसी पहाड़ की इलाके हैं और एक यहाँ पर है, एक दूसरी जगह पर है. तो तीन जगह चुना था, लेकिन वो कौन सी जगह जो है युक्त है वो फैसला नहीं कर पाया. तो आपने एक रात अपने डिवाइन गॉड से जो प्रार्थना किया कि मैंने मंदिर बनाने के लिए तीन जगह चुना था, लेकिन कौन सी जगह जो है युक्त है मैं उसका फैसला नहीं कर पाया. तो
डिवाइन गॉड आप ही मुझे वो मार्गदर्शन कीजिए कि कौन सी जगह जो है सही है। तो आपने गुफा में जाकर वो तपस्या के लिए बैठ गया। तो वहाँ बाहर आते समय एक उसका एक अश्व था, तो इधर उधर चलते समय वो अश्व सवार होकर जा रहा था, लेकिन अचानक उसी सुबह उसका जो है गौरा जो है वहाँ से गायब हो गया था। तो वो गौरा जो हर जगह ढूंढा लेकिन मिला नहीं। अंततः वो इस जगह पर आया तो उसका गौरा जो यहीं पर मिला था। तो उसने सोच लिया कि डिवाइन गॉड के द्वारा मुझे यहीं पर मंदिर बनाने के लिए मुझे मार्गदर्शन किया है, तो मैं इसी जगह पर मंदिर बनाऊंगा। तो उसने फैसला किया, तो इसलिए इस जगह का नाम भी तवांग बना। तो ता मीन्स हम लोग जो है तिब्बतन भाषा बोलते हैं, तिब्बतन भाषा में ता को हॉर्स बोलते हैं, अश्व। और वांग मीन्स चोइजन, इसलिए इस जगह का नाम तवांग हो गया। आजकल इसे तवांग के नाम से प्रसिद्ध है। और ये मंदिर जो है बनाया था 16वीं शताब्दी में। तो इसका मंदिर जो है पूरा 2 साल के अंदर पूरा कंप्लीट हुआ है। The people of Tawang gradually gathered round Mera Lama and were ready to help him in the construction of the monastery. The area of the monastery was measured with the yarn of the ball given by the 5th Dalai Lama. These temples still greatly influence the day-to-day life of the local populace in these areas. The locals, as part of the offering, take khadas to these temples. A khada can be considered as a substitute of a garland. It's a small piece of white linen cloth which is offered by the devotees during their prayers at the temples. इसको जो है सफेद कपड़ा जो है इसको हम लोग खाता बोलते हैं। ये खाता जो हम लोग जो है फूल के जो एक माला होते हैं उसके जगह पे हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। जब लोकल्स लोग यहाँ पर मनस्ते में मंदिर में जो पूजा के लिए आते हैं तो इन लोग ये सब लेकर आते हैं और यहाँ पर पूजा करते हैं। और इसके बाद ये जो है मोनेस्ट्री का जो है धर्मरक्षक है, लोग पंडलामू के नाम से जाने जाते हैं। तो ये जो है धर्मरक्षक जी फिर दलाई लामा जी ने इस मंदिर के लिए दिया था। और इस आगे में जो है बॉल्स 7 नंबर के बॉल्स में जो है वाटर दिए गए हैं, ये सब होली वाटर हैं। और ये जो है दिए गए हैं। The butter for these lamps is usually procured from the monastery itself by paying money. Alongside these lamps, 7 bowls filled with holy water are kept as a mark of life and death. In the monastery, there is a stupa of the 6th Dalai Lama's mother. ये स्तूपा जो है 6th दलाई लामा की मदर्स के स्तूपा है, उसके मेमोरियल के लिए बनाए गए हैं। क्योंकि 6th दलाई लामा जी यहाँ ताओ में जन्म हुआ था। अभी मोनेस्ट्री भी है उसका, उस मोनेस्ट्री को ओरिजिनलिंग गोम्बा के नाम से जाने जाते हैं। तो स्तूपा मीन्स वैसे जो व्यक्ति जो मर जाते हैं उसके मेमोरियल के लिए बनते हैं। तो स्तूपा के अंदर हम उसका जो है जो मर गया उस व्यक्ति का जो है बॉन्स और रिलिक्स सब इसके अंदर कीप करते हैं। और
जो व्यक्ति उस समय में जो अपने आभूषण जो है यूज़ किया गया है उन आभूषणों को भी इसी स्तूपा में डेकोरेट करके रखा हुआ है। जैसे इस स्तूपा में प्रिशियस स्टोन्स वगैरह है, कॉरल्स और फिरोजा, इस तरह के प्रिशियस स्टोन्स इसी स्तूपा में डेकोरेट किया गया है। The villagers provide the monastery with scheduled quantities of certain articles and foodstuff. This contribution varies from village to village and depends on the arrangements at the time of deputation. The monastery gets agricultural levy, kheri, twice a year, in summer and in autumn, from the area in Tawang, bounded by villages of Bongleng, Sheru, Pangyehen. The kheri is for the maintenance of the monastery and the lamas and has been levied from the time of Mera Lama. पहले ज़माने में तो जो मंक्स हैं वो सब भिक्षा के लिए गांव जाते हैं, जो हाथ में एक जो है बॉल से लेकर जाते हैं, तो किसी गांव घर के पास जाते हैं तो उसमें एक हाथ में एक छड़ी लिया होता है, वो छड़ी जो है तीन बार दबाते हैं, तीन बार दबाने के बाद अंदर से जो कोई भिक्षा देने नहीं आते हैं तो फिर वो चले जाते हैं, चले जाने के बाद एक दूसरा घर में जाते हैं, दूसरा घर में जाकर फिर वो दो तीन बार दबाते हैं, तो देने वाला जो है दो तीन बार दबाने से वो अंदर से आकर दे देते हैं, जो नहीं देने वाला तीन बार दबा उसके बाद वो अधिक नहीं दबा सकते हैं, फिर वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन आजकल वो ज़माना जो है नहीं रह गया, जो लोग भिक्षा जाने के लिए जो गांव वाले लोग मोनास्ट्री में कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं तो इस तरह के जाने का कोई आवश्यकता भी नहीं है। ये तो गाँव वाले से जो है दो बार मोनास्ट्री में जो है फूड ग्रेन जो है डोनेशन देते हैं, एक समर में देते हैं और एक विंटर में देते हैं, तो लकड़ी तो ऐसा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देते हैं, लेकिन जो मोनेस्ट्री में अपना छोटे बच्चे मोनेस्ट्री में भेजते हैं तो किसी काम नहीं कर सकते हैं, बच्चे छोटे बच्चे हैं तो उन लोग जो गांव अपने प्राइवेट जो है मोनेस्ट्री में लकड़ी डोनेशन देते हैं। यहाँ के जो है मेज मिलते हैं, जौर मिलते हैं, बजरा मिलते हैं और यहाँ के लोकल्स जो मिलिट होते हैं वो सब उनको मिलते हैं, डोनेशन के तौर पर मिलते हैं। वो जो जब मोनेस्ट्री में जो एक स्टोर है उसमें जो देते हैं तो हम लोग लूनर कैलेंडर के अनुसार जो है 5 तारीख जो फिक्स है उसी दिन हम लोग जितने भी मॉन्क्स है उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। The life and culture of the people of Tawang area revolve around the great Tawang monastery which stands on a hillside like the guardian angels of the tribe. ये जो है मकान जो है अगर लोगों ने कंट्रीब्यूशन दिया है, जब मोनेस्ट्री बनाया था 16वीं शताब्दी में तो उस समय गाँव वालों ने वॉलेंट्री इस मोनेस्ट्री में जो है अपना घर बनाने के लिए कोशिश किया, तो लोग यह सोचे कि बाद में अपना गांव का भी इस मोनेस्ट्री में जब लामा भेज सके तो अपना गांव के जो लामा लोग उसी घर पर रहने के लिए उसे घर बनाया था। इस इन दिस मोनेस्ट्री देयर इज अ लाइब्रेरी हाउस्ड इन अ बिग हॉल व्हिच कवर्स द एंटायर फर्स्ट फ्लोर। A single storied building on the eastern side of the court is used for cooking, food offered for the rituals as well as refreshments for the lamas on ritual days. ये जो है हम लोग इसको थाप बोलते हैं, थाप means चूल्हा। ये चूल्हा जो है टिबेटन स्टाइल से बनाया गया है, जहाँ यहाँ पे मोनेस्ट्री में जितने भी लामास हैं उन लोगों को हम लोग यहाँ पर जब पूजा होते हैं चाय और खाना सब इसी चूल्हा पे बनते हैं हम लोग। और ये जो है जब चाय बनने के बाद हम लोग चाय इसी में डालते हैं, इसी में हम लोग पूजा में डाल के जो सर्व करते हैं, और चाय को जो है हम लोग जब बटर टी बनते हैं तो इसी में बनते हैं, इसको हम लोग
लोकल नाम से इसको जंदों बोलते हैं। इसके अंदर हम लोग नमक और बटर घी और दूध सब इसके अंदर डाल के और इसको हम लोग शेक करते हैं। शेक करने के बाद इसके पुनः इस बर्तन खोतरे बोलते हैं इसके अंदर डालते हैं, डाल के फिर लामा लोगों को देते हैं। और ये जो हम लोग लोकल भाषा में इसको क्यों बोलते हैं, ये क्यों जो है यहाँ नहीं बनाया, ये कहाँ से बनाया, ये जो है तिब्बत से बना कर लेकर आया है, लहसा से बनाया है, इसको नाम ही क्यों लहसा क्यों बोलते हैं। मोनेस्ट्री में कुक तो हम लोग जो है तीन लामा को हम लोग जो एक महीना के लिए हम लोग नींव करते हैं। जब उसका जो एक महीना ख़त्म हो जाते हैं तो दूसरा तीन लामों को हम लोग एक महीना के लिए जो है नींव करते हैं। जब वो एक महीना के लिए जो अपॉइंटमेंट हो गया तो एक महीना वो जो है जितना भी बनाना सुबह शाम या दिन जो भी बनाना हो वही बनेंगे एक महीना के लिए। तो बाद में जो महीना ख़त्म हो जाएगा तो दूसरा लामा वही बनेंगे सब। वैसे यू तो हम लोग जो है बारी बारी से सबको आता है लामा, तो सीनियर मोस्ट लामा है उन लोगों को बारी बारी नहीं करना पड़ता है। It is mandatory for the kitchen area to have a courtyard in front of it. In the center of these courtyards, a mast is erected to hoist the prayer flag of the monastery. The religious functionaries, monks as well as the village priests, are known as Lama, and they form the third member of the Buddhist Trinity, the Buddha, the Dharma, and the Sangha. The monks are members of the Tawang Monastery, and they remain engrossed with the religious observances in the monastery. A drum is beaten thrice at short intervals at dawn from the assembly hall. The first drum bell is for awakening the abbot, the second for the divinities of the temple, and the third for the dapa. इसको हम लोग दुंदुभी कहते हैं, drums कहते हैं। ये हम लोग पूजा के समय बजाते हैं। ये दोनों drums हैं। ये अलग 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 पूजा में अलग अलग टाइप से हम लोग उसको बजाते हैं। ये तो यहाँ के जो है चमड़े से बनाए गए हैं, जो बाहर जो है ये जो है चमड़े के चमड़े से, और ये तो यहाँ के जो है लोकल वुड के बनाए हैं। और ये सब जो यहाँ पर डिज़ाइन दिया गए जो है एड लकी साइंस के जो डिज़ाइन दिया गए हैं। एडमिशन टू द मॉनेस्ट्री इज जनरली रिस्ट्रिक्टेड टू द मोनपास, पर्टिकुलरली टू दोज एरियाज फ्रॉम वेयर द मॉनेस्ट्री रिसीव्स कंट्रीब्यूशंस। In Monpa tribe, it is mandatory to send one male child to the monastery to undertake in-depth study of the religion and eventually become a lama. However, families with less than three sons are exempted from this. इसलिए बनाया है ताकि अपना संस्कृति, अपना बौद्ध धर्म को शिक्षा थोड़ा ज़्यादा अधिक गहराई पर कर सके, इसलिए इसको मैंने लामा में डाला है। साल में प्राय एक बार आता है, एक बार घर में आता है, करीब 12-13 दिन के लिए रहता है। फिर घर में इनका जो भी मांग होता है उसको मैं भरपाई करता हूँ। जैसे जैसे मतलब अपना भाई है, एक भाई है इनका, वो भाई का साथ खेलना तो घर रहता है तो वो उससे थोड़ा खेल जाता है, तो अध्ययन से थोड़ा दूर ही रहता है। उस वक्त घर में अपना फैमिली के साथ मेलजोल करके रहता है, तो वही 10-15 दिन का रोज में। उसके बाद तो फिर अपना गोम्बा में उनका फिर अध्ययन शुरू हो जाता है, तो उस वक्त तो उसको खेलने का या दूसरों के साथ मतलब मेल जोल का उतना समय उनको रह नहीं पाता है। मिस तो करता हूँ,
फिर भी घर से तो इतना दूर नहीं है, इतना फार ऑफ फीलिंग तो ऐसा होता नहीं है, क्योंकि घर का सामने रहता है, इस तरह का महसूस होता है। मिस तो काफ़ी होता है, याद तो काफ़ी आता है। हम वो नीचे कंघर बस्ती में रहते हैं और वहाँ से यहाँ में अभी कंपा में लामा आया, हम 8 साल में आ गए हूँ यहाँ में। बाबा लोग ने बेचे है और हम तीन बच्चे है, बीच वाला आना पड़ता है और दो वाला घर में बैठा है। हम यहाँ में लामा बेचे हैं माँ बाप लोग ने, और यहाँ में सुबह 4 बजे उठते हैं, उठ के हम लोग वहाँ में पूजा करते हैं और पूजा करके फिर 6 बजे और पूजा ख़त्म होता है, इसके बाद स्कूल होता है, 7 बजे से स्कूल होता है और 12 बजे में छुट्टी होता है। घर में 1 साल के बाद हम लोग एक पर जाना पड़ता है, और घर लोग यहाँ में कुछ मेला होता है तो या शादी वाचिन बोल के होता है और इसमें हम लोग मिलने आते हैं और हम लोग 1 साल के बाद घर में छुट्टी के लिए जाता है। The monastic authorities depute one or two lamas around the area to find out defaulters. The defaulting parents are reminded once or twice. But with the spread of education, compulsion has ceased. It is now entirely the discretion of the parents. With the beginning of formal education after 1947, there has been rapid development in the field of education. Now parents not only send their male child to different schools, but encourage the female child for better education. Jawahar Navodaya Vidyalaya Tawang is a co-educational residential school started 5 years ago. We have now class 10 and we have more than 50% of the students here are girls. And the school is quite popular among the people and the response is quite good. Though at present we are only admitting 40 students because of constraints in accommodation, but as we go along we'll be admitting 2 sections of 80 students into the Vidyalaya. The parents, the local people, they are highly cooperative, and the children by and large, boys and girls, are well disciplined. We have more than 50% of the students are girls. That shows the education is quite popular among girl students, and they are being encouraged to do studies. Being a residential school, we have an advantage. That is because we are able to give them full-time training in education, which otherwise as day children, they may not be in a position to do it because the parents engage them for various activities then and there. That's one aspect. Therefore, the students are studious. They have, by and large, good interest for art. They dance naturally, and their painting is good, and they show keen interest in music. Thank
Kudi kagu gali jati tiga gusi, jati tiga gusi. Kanchulu ngadi di shalti hai, shal chala tanzang karpu. Tawang Monastery is the center of wisdom for the Lamas. The attitude towards life and humanity can only be compared with the unbound scenic beauty, the gentle and pious breeze, and the clarity of the springs with which God has blessed this region. Thank you.